दोस्तों, आज कौन सी गाड़ी इस गड्ढे में चलकर भस्म होती है? आइए देखते हैं और आप सब कमेंट करें, कौन सी गाड़ी गड्ढे में चलकर भस्म होगी? हमें तो लगता है यही गाड़ी गड्ढे में चलकर भस्म होगी, लेकिन इसे देखने से पहले कि मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने सच्चे मित्र को शेयर करना होगा और मेरे बालक कमेंट में माँ सरस्वती लिख दो। गड्ढे में चलकर भस्म होगी।